ओके जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यू आर वेलकम टू 43rd लेक्चर ऑफ द सीरीज। इट इज द 10th वीक नाउ, द स्टार्ट ऑफ द 10th वीक। बाय नाउ we have attended these lectures, online lectures, for 9 weeks, and earlier we have attended 15 lectures in the classroom. This is just a reminder, this is just to remind you, so that you know that we have so far completed these many lectures. Lately there was an announcement that your examination might start from the next week. From that point of view, we are on a safer ground, because as you have seen, we have almost completed our course. So the announcement has not should not take us unawares. It should not surprise us, because we have already covered the course, and the last leg of the course was being talked about, being discussed by me. Your course spreads over 3 novels, 1 poet, and 1 miscellaneous piece of writing, The Leaving Home, written by Muniza Shamsi. This is actually your course. The poet is Taufiq Rafat, and we have 3 poems by him, Kitchens and Reflections and Time to Love. The novelists are 1, 2, 3 in order, in serial order. They are Ahmed Ali, Mohsin Hamid, and Sara Saleri, or Sara Saleri and Mohsin Hamid. Characters, the themes. What counts in the novel is the character. The character and the theme. And you know, you are by now familiar with the names of these characters, whether it is Mr. Nihal or Asghar or Babban Jan or Bilkis or Changez or Sara Saleri's father, Mr. Z.S. Saleri, whom she calls Pip, or her dadi, or her siblings, or her mother, Mrs. Surya Saleri, Maya Jones, her original name, Iffat and Talat, her sisters. These are the characters in these novels. The themes of this novel, I'm just giving you a resume of what we have been talking about during the previous lectures. The characters and the themes. The first novel touches the theme of Muslim decline in India, the plight of the Muslims, the decline of the Muslim culture, the Muslim rule. This is the first novel. The second novel, Mohsin Hamid, it is about the contemporary themes, the theme of the fall of the Twin Towers, Trade Towers in America, and its the fall of the towers and its the fallout. This is the theme of what you call Mohsin Hamid's novel, The Reluctant Fundamentalist. The Sara Saleri's novel centers on the family affairs. It is more of a biography than of a novel.
but it is written in a fictional style. She talks frankly about her father, about her siblings, about her dadi. And by the by, she also discusses the political affairs of the country vis-a-vis the situation in the whole world. The last item of your course was living home for a new millennium or towards the new millennium. Millennium is a golden age. Millennium is a golden age. People leave their homes in search of a better livelihood, in search of a bright future, in search of a safe and happy life. This is the root cause of their leaving home. When they go out, they turn into like diaspora or immigrants or emigres or whatever you may call them. They are immigrants, they are diasporas, and they are also known as exiles. An exile is a turning away from your country to some other country. And exiles are of two kinds. One is voluntary, when you leave your home yourself, you are sending yourself into exile. The other is compulsory, when the government of the day, it banishes you from your homeland, and you are therefore compelled to leave your homeland. These are two kinds of exile. So here the exiles are mostly voluntary. It is a voluntary leaving of home and hearth. So this book is divided into three parts, as I told you. The first part is about partition. The second part is about going abroad. The third part is about, living behind, living in your own country, and facing the ordeal of life. The book comprises fiction, essays, and memoirs. Fiction is novel, story, essays, pieces, prose writings, and memoirs, when you write about the past, when you remember the past. Such writings that contain your memory of the past, they are known as memoirs. I suggested you to read 5 or 6 items from Leaving Home, one of which is Athar Tahir's short story and his essay also. One item which comprises 2 parts, Athar Tahir's essay, Athar Tahir's story. Athar Tahir, as you know, is a Pakistani writer. But he is a very proficient, a very learned, and intellectually very ripe writer. He is from Oxford. He did his MA in English from Oxford also. He was a seasoned bureaucrat, and he is a critic and poet of English, and a recognized critic and poet. He is widely acknowledged as a critic and poet, not only in Pakistan, but outside Pakistan also, for his poetry and for his criticism. So, in the 2 pieces, I'm giving you just the critical, overview of the story, short story, and of the essay. The name of the essay is Memento Mori. The spelling is wrong. The spelling is Memento, M-E-M-E-N-T-O, Memento.
memento means yadgar. Memento, M-E, please correct the spelling. Memento, M-E-M-E-N-T-O. Not momento. Memento, M-E-M-E-M-E-N-T-O, yadgar. Memento mori is a Latin phrase, which means that I would love to die. Memento mori is about death, is about expiration. It is about leaving something for good, like giving up the ghost. Memento mori. It talks about the past. It talks about what has happened in the past. And it tells you about the transience of life. Transience means short-livedness. Life is short-lived. So, memento mori means you should remember that you have to die. All cultures die, all civilizations die, all humans die, generation after generation. One generation gives way to the other generation. This is the cycle of life and death in this world. So this is about what has happened in the past and what is now dead. What is dead? The essay discusses or tells you or highlights the writer's visit to a Jhelum. Jhelum is a district in Punjab, Upper Punjab. And it is located on the river Jhelum. The name of the river and the name of the town, they are the same. Because the town is located on the river Jhelum, therefore it is known as Jhelum. So while going to Islamabad from Lahore, or while coming from Islamabad to Lahore, the writer of the essay cited a spiral. Spiral means pulse, kind of a Gothic structure with a top, with a minaret, like the clock tower, a minaret, minar, a tower. And being very curious about archaeology, about old buildings, the writer happens to visit that place. It turns out to be a church. It turns out to be a church. You might have read Church Going was a poem, and in that poem you learned that the speaker happened to visit a roadside church or a countryside church. So what you read in that poem, you find a replica of that in this short prose piece of writing. Replication of that. Just as that church visited by the poet in Church Going was an old church, and it was not presumed to be visited by anybody. Nobody goes there. There might be some occasions like festivals, like marriages, like deaths, when some people might have been visiting the church. Otherwise, it is all deserted. It is all abandoned. Likewise, this church, which is mentioned in this essay,
Memento Mori. This church is an abandoned church. It is very imposing. It has a very imposing structure. The equipment in the church is all intact, but the church is infested with dust, and there is no trace of a human presence inside the church or outside the church, which means that the church is deserted. Nobody visits this church. Nobody comes here for prayers, nor do people come here for marriages, for burials, and for, you know, christening, and for all this, for which church are meant. Churches are meant for these ceremonies, the death ceremony, the birth ceremony, the marriage ceremony, and the prayers in general, which we call service. So it is an abandoned church, very imposing. And it reminds the writer of the majesty and grandeur of the colonial past of the subcontinent, because this church must have been built by the English people who ruled this part of the world for over 200 years. So this is a kind of a, it is a kind of a relic. It is a legacy of the past. The Englishmen, they built the church. It was an imposing church with all the qualities of a Gothic structure, the design and everything. It looks like a British design. And the church is now in a very pathetic condition. It is not visited by anybody. No worshipper goes there. Nobody goes there for burial. Nobody goes there for matrimonial services. And it is all discarded. It is all deserted, abandoned. This is the plight of the church, which has been portrayed by the writer in this essay. Is mazmoon mein musannif ek aise church ka tazkira karta hai jo Lahore se agar aap Islamabad jaye to Jhelum shahar ke paas darya ke kinare khada hua hai, bana hua hai. Kyunki musannif ko shauk hai purani imarat ke dekhne ka, aasar-e-qadeema ko dekhne ka, unko padhne ka, unke bare mein मालूमात हासिल करने का, लिहाजा मुसन्निफ तजस्सुस की बिना पर वहां चला जाता है और वहां पर जाकर देखता है तो उसे चर्च के तमाम चीजें नजर आती हैं, मेंबर है, प्लेटफॉर्म है, असा है, तस्वीर है, वो हर चीज वहां पर मौजूद है, क्वायर है, वो जो साज हैं जो बजाए जाते हैं दुआ के लिए, तमाम चीजें वहां मौजूद है, लेकिन कौन मौजूद नहीं है? इबादत करने वाले कौन मौजूद नहीं है जो वहां जाते हैं रसूमात अदा करने वाले, यानी अब वो बिल्कुल मतरूका चर्च है, क्योंकि जिन लोगों ने उसको बसाना था वो तो चले गए छोड़ के यहाँ से, उनकी हुकूमत खत्म हो गई, वो कोलोनियल पावर था, कोलोनियल पावर के जब यहाँ सूरज गुरूब हो गया तो अपने मुल्क में चले गए, अब वहां पर इर्द गिर्द भी अब क्रिश्चियंस की आबादी तो है नहीं जो चर्च इस्तेमाल करें, ज्यादातर चर्च जो है It is in a dilapidated condition. Dilapidated का मतलब है खस्ता हाल है. Dilapidated का मतलब है जो खस्ता हाल हो, जिसका हाल बुरा हो. तो ये मैंने आपको अंग्रेजी में बातें भी बताई और उसको मैंने उर्दू में आपको बताया था कि आपको समझ आ जाए. और इसको कहते हैं मेमेंटो मोरी, यानी जिसके लिए मैंने आपको बताया कि जो मौत है ये आपको पता लग जाती है. क्या मौत है? मौत ये है कि यहाँ लोग चले गए, यहाँ से जो यहाँ पे आते थे वो कौन, कोई भी नहीं है यहाँ पर. चर्च की रौनक खत्म होगी, चर्च की जो रौनक है वो खत्म होगी, लाइक डेथ, उसको डेथ होगी. चर्च में आने वाले जो है उस जमाने के वो सब खत्म हो गए होंगे. तो ये और अब जो चर्च की हालत है, फिर अब बाद में सजेस्ट करता है, बाद में वो सजेस्ट करता है कि ये वो तारीखी इमारत हैं आसार कदीमा की, जिनसे रिगार्डलेस ऑफ योर रिलीजियस प्रेफरेंसेस,
आपकी मजहबी जो तरजीहात हैं उनसे कता नजर इनको आपने महफूज करना है। ये हमारा सकाफती सरमाया है, चर्च है, मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, इन सब को जो पुराने हैं कदीम आसार कदीमा में शुमार होते हैं, तो दे हैव टू बी प्रिजर्व्ड। दिस इज अ कस्टम ऑल ओवर द वर्ल्ड कि आप उनको प्रिजर्व करें, उनकी तारीखी और सकाफती अहमियत होती है। बिल्कुल इसी तरह जैसे हमारी मसाजिद हैं, हमारे मकाबर हैं, वो मुख्तलिफ मुल्कों में उनकी हिफाजत की जाती है, उनको प्रिजर्व किया जाता है और उनके लिए बाकायदा एक डिपार्टमेंट है जो उनके अफेयर्स को चलाता है। नॉन मुस्लिम कंट्रीज में जो मुस्लिम हेरिटेज है उसको ही सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए, तो ये बात वो आखिर में बताता है कि जी म्यूनिसिपल कमेटी को चाहिए कि कुछ इसका इंतजाम करे, साफ सुथरा करे, इसको ऐसा लगे कि भाई ये कोई इमारत है, पुरानी कदीम है, ये हमारे इस इलाके की तारीख की आयनादारी करती हैं ऐसी इमारतें, या फिर जो डिपार्टमेंट है जो इससे मुतालिक डिपार्टमेंट है या कंटोनमेंट बोर्ड है वो करे, या फिर कोई क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन। ये बहुत सारी हमारे मुल्क में तो बहुत सी क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो वो आगे बढ़े, वो इसके इंतजाम को संभालें, वो हुकूमत से रिक्वेस्ट करें कि जी हमें इसका इंतजाम चलाने की इजाज़त दी जाए, तो हुकूमत में इनकार नहीं करेगी। तो ये वो एक किस्सा है। अब देखिए ये आपको क्या बता रहा है, जब हम इसको टाइटल के साथ रिलेट करेंगे तो इस तरह बनेगा कि ये बनाया अंग्रेजों ने और अंग्रेज यहाँ से चले गए, दे हैव लेफ्ट दिस प्लेस। अब ये इमारतें जो हैं दे हैव बीन लेफ्ट टू द मर्सी ऑफ दोज हु हैव सक्सीडेड द ब्रिटिश इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। तो हम लोग ब्रिटिश की लेगेसी जो है वो हमें मिली, अभी हमारा काम है कि हम इनको संभालें, इन इमारात को, ये हमारा तारीखी वर्षा है। तो कतर नजर इसका कि ईसाइयों का है, हिंदुओं का है, सिखों का है, दे हैव टू बी प्रिजर्व्ड। और इसके लिए बाकायदा बोर्ड बना हुआ है, मतरूका औकाफ जो है, महकमा औकाफ है, वो इसका इंतजाम चलाता है। तो कहता है कि ये हो सकता है और कई चर्चेज जो हैं वो ऐसे ना हो, बट दिस चर्च इज इन कम्प्लीट अबैंडन एंड इट नीड्स द अर्जेंट अटेंशन ऑफ द पावर्स ऑफ द अथॉरिटीज that be, and they should take control of this church. It is a cultural heritage. तो ये तो बात हो गई। अब झेलम में कंटोनमेंट है, लिहाजा कहते हैं कंटोनमेंट बोर्ड को भी चाहिए कि वो उसके इंतजाम को संभाले और उसकी अपकीप करे, उसको मजीद खराब होने से बचाया जाए। और देखिए उसके बाद है राजलिंग, एक स्टोरी इन्हीं की है, इनकी एक शॉर्ट स्टोरी है, छोटी थी, छोटी थी ना इसलिए मैंने आपको ये तजवीज की है, 4-5 सफ़े के, 2-3 सफ़ों की। तो राजलिंग एक छोटी सी कहानी, राज ब्रिटिश राज, जैसे ये जो चर्च है ये आपको क्या रिमाइंड करता है, इट रिमाइंड यू ऑफ द वेस्टिजेस ऑफ द ब्रिटिश राज, वेस्टिज VESTIGE, ये बरतानवी राज जो है वो उसकी वेस्टिजेस हैं कि उस वो क्या था, वो उसकी ग्रैंडर क्या थी, उसकी जो अजमत क्या थी, और वो जब ख़त्म हो गया तो अब क्या है, ये बातें हमें लिविंग होम के जीवन में याद आती हैं। दूसरा जो मजमून है वो कहानी है, शॉर्ट स्टोरी है, छोटी सी स्टोरी है, और अथर ताहिर ने शायद ये अपने किसी एक्सपीरियंस पे बेस की है, क्योंकि अथर ताहिर इंग्लिस्तान में 2-3 साल रहे हैं, व्हेन ही वाज डूइंग हिज एमए इन इंग्लिश फ्रॉम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एज अ रोड्स स्कॉलर। इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एमए इंग्लिश किया था, फिर इनको रोड्स स्कॉलरशिप मिला जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी देती है दुनिया भर में कंपटीशन के जरिए, जो इंतहाई काबिल बच्चे होते हैं और जो अदब पढ़ना चाहते हैं उनके लिए, और भी मजामिन पढ़ना चाहते हैं उनके लिए। तो ही क्वालिफाइड दैट, जो टेस्ट था उसका, तो ही वेंट टू ऑक्सफोर्ड। तो जब ऑक्सफोर्ड में वहाँ रहते थे
तो वहां उन्होंने बरतानिया का एक तजर्बा उसमें लिखा कहानी की शक्ल में, फिक्शन है, कि मैं बैठा हुआ था एक छोटे से रेस्टोरेंट में, तो वहां दो औरतें बैठी हुई थी, मिडिल एजेड औरतें थी, तो वो आपस में बातें कर रही थी, तो हम दो आदमी हम थे, हम आपस में गप लगा रहे थे, तो वो जो एक उनमें से औरत थी वो हमें देख के कॉन्शियस हो गई, मिडिल एजेड खातून थी, तो उसने जब हमें देखा तो शी बिकेम कॉन्शियस ऑफ हर प्रेजेंस। वो क्या कॉन्शियस हुई कि वो समझ गए कि ये लोग जो हैं ये इंडियंस हैं, सब कॉन्टिनेंट के रहने वाले, वहां पर बाज़ुकात पाकिस्तानी को भी इंडियन ही कहा जाता, समझ लिया जाता। तो फिर वो आपस में कुछ बातें कर रही थी, लेकिन वो हमारी बातें भी सुनने की कोशिश कर रही थी, वो औरत ओवर हियर करने की, एक मेज पर बैठे थे एक मेज पर हम। तो फिर उसने बात का मौजू बदलते हमसे बातें शुरू कर दी, तो उसने कहा कि मैं आप लोग लगता है कि यू आर फ्रॉम इंडियन सब कॉन्टिनेंट फ्रॉम इंडिया, और फिर जल्दी जल्दी फौरन ही अपोलोजेटिकली उसके जहन में ख्याल आया कि इंडिया में तो पाकिस्तान भी अब अलग हो गया, तो हो सकता है इनमें से कोई पाकिस्तानी ना हो, तो उसने कहा हाँ नहीं इंडिया और नहीं पाकिस्तान, लगता है आप लोग इंडिया और पाकिस्तान के, उन्होंने कहा जो है। तो वो उसने कहा कि लो इंडिया और पाकिस्तान से तो मेरा भी ताल्लुक रहा है, माई फादर वॉज देयर एंड आई वॉज बॉर्न एंड ब्रेड देयर, मैंने वहाँ बहुत अर्सा गुजारा है, दिल्ली में, आगरे में, कराची में, रावलपिंडी में, लाहौर में, ये वो शहर थे जिनके नाम वो गिनाती है, बड़े फखरिया। फिर वो कहती वहाँ की मुझे चीज़ें याद हैं, जैसे समोसा था वो हम खाते थे, और वहाँ के जो लोग थे वो मुझे याद हैं, कि एक आदमी जो है वो अब भी मुझे खत लिखता है, और वो अक्सर मुझसे कोई मदद के लिए मुझे लिखता है, तो मैं उसको जो कुछ कर सकती हूँ मैं कर देती हूँ। तो शी वॉज टेकिंग प्राइड इन हर जेस्चर्स, कि ये मैं जो जेस्चर्स करती हूँ ये उन लोगों पर मैं एहसान करती हूँ, क्योंकि हम उनके रूलर रहे हैं। और वो साथ साथ ये भी बताती है वो आई मिस एवरीथिंग, वहाँ के बाजार मुझे, वहाँ की इमारतें, वहाँ के लोग, आई मिस देम। तो हम तो वहाँ पर कहते हैं हम तो हाकिम थे ना वहाँ पर, रूलर्स थे, यानी उनके जहन से वो सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स अभी मौजूद है कि वी रूल द सब कॉन्टिनेंट, वी वर रूलर्स एंड यू वर द सब्जेक्ट्स, हम रूलर थे आप सब्जेक्ट्स थे। तो फिर वो आखिर में वो कहता है ओ द ग्रेट डिपार्टेड राज, वो जो राज था वो अब चला गया, बड़ा जबरदस्त जो अंग्रेजों का जो टेन्योर था हमारे यहाँ, इट लास्टेड फॉर अबाउट 200 years, दिस 200 years दे आर इन द लोकल टर्म्स दे आर रेफर टू एज द राज, इसको वो राज कहते हैं, यानी अंग्रेजों का राज रहा है, अंग्रेजों की उम्मत को राजलिंग, राज की पैदावार, वो लड़की जो है वो औरत जो है यहाँ थी, तो यहाँ की पैदावार थी उन लोगों ने जो यहाँ को रूल किया। तो ये एक नफ्सियात दिखाई है, द पीपल हु वर हियर हु रूल्ड अस फॉर अ प्रीटी लॉन्ग टाइम दे स्टिल टेक प्राइड इन देयर पास्ट, कि हम यहाँ रूलर थे हम जाते थे, एंड दे लुक एट अस पैट्रोनाइजिंगली, जो हमको पैट्रोनाइजिंगली हमें देखते हैं। तो दो चीज़ें मैंने आपको बता दी, आपको इम्तहान में जो आपका इम्तहान होगा, जो अभी तक मेरी इतला है, होगा 5 सवाल होंगे, और वो सवाल 10 नंबर के होंगे, और वो 50 नंबर का पर्चा होगा, और उसके साथ वो सब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव पर्चा नहीं होगा। सब्जेक्टिव आप समझते हैं, सवाल होंगे स्टेट राइट अ नोट ऑन द कैरेक्टर ऑफ चंगेज, मैं मिसाल दे रहा हूँ, तो ये आपको इस तरह के सवाल होंगे, वो तो वो आप अगले हफ्ते आपका वो पर्चा होगा। तो अब आप ऑब्जेक्टिव से तो बच गए हैं, तो बाकी ये तो आप चीजें पढ़ रहे हैं, ये मैं कल मैं खत्म करा लूंगा इसको। अब दो तो मैंने बता दिए हैं, इंतजार हुसैन के मैं पहले समझा चुका हूँ आपको, अब दो रह गए, गो टू द वेस्ट,
एक ये रह गया गो टू द वेस्ट और दूसरा रह गया है वोटिंग विद द फीट विद देयर फीट. ये दो मजमून रह गए हैं जो मैं कल इंशाल्लाह आपको बता दूंगा. तो आप लोगों ने इन चीज़ों को पढ़े हैं और छोटे छोटे सवाल होंगे आपने यहाँ पढ़े हैं जिनको मैं एक दफ़ा फिर आपको बता दूंगा कि इम्पोर्टेंट सवाल क्या है. तो आपको आपको मेरा ख्याल इसलिए आपका इम्तहान ले रहे हैं कि आपके बहुत सारे और मसाइल में आगे एम फिल में दाखिल होना है, किसी ने नौकरी पर जाना है, किसी ने फलाना करना है, इस वजह से फाइनल के इम्तहान ले रहे हैं. BS 8 फाइनल है, उसका इम्तहान पहले हो रहा है और आप MA 4 का पहले हो रहा है, बाकी MA 2 वगैरह का BS 6 5 का बाद में. तो दिस इज दैट. जी अभी हम देखना इनको बोल. हाँ जी जाकिर साहब आपको समझ आई है कुछ? जाकिर सर ये सर समझ आएगी. आ गई है ना, इम्तहान के लिए तैयार हो? जी सर. हाँ जी हैदर जमान साहब, हैदर हमीद साहब. जी सर. हाँ समझ रहे हो सारी बातें? जी सर. हाँ फखर अब्बास साहब, मौलाना फखर अब्बास जी बोलो. फखर यस सर समझ. अच्छा आयशा तुम? आयशा यस सर. यस सर. यस सर. ठीक है, ये काम सही है? यस सर. यस सर. सर एक्चुअली हमारे पेपर फिजिकली होंगे, मैं आपको बताना चाह रही थी. चलो फिर तो ये तो अच्छी बात है, इससे अच्छी क्या बात होगी. सर मुजम्मिल और एक दो बच्चे और हैं, वो ऑनलाइन देंगे अपेयर होंगे, बाकी मेजोरिटी जो है वो फिजिकल अपेयर होगी सितंबर में. तो फिर वो क्यों कह रहे हैं कि सवाल दो और ये करो और वो करो? सर एक्चुअली सर मजर हयात ने बोला है कि जो बच्चे ऑनलाइन पेपर देना चाहते हैं वो ऑनलाइन दें और जो फिजिकल अपेयर होना चाहते हैं वो फिजिकल हो सितंबर में देंगे. आप मैं कहता हूँ आपको 14 किस्म के इम्तहान भी हो जाए ना तो आपने करना वही जो करना है. समझ रहे हो मेरी बात? अरे भाई यस सर समझ आई है. आपका इम्तहान आसमानों पर भी हो जाए ना, जमीन से आड़ के फजाओं में भी, तो वही कुछ लिखना है जो जो आपने यहाँ बोलना. लिहाजा फर्क आपको कुछ नहीं फर्क पड़ता. तो मुजम्मिल साहब चलो वो देंगे. और दूसरा कौन है? दूसरा कौन है? हैदर हमीद सर. हैदर हमीद. बस दो बंदे हैं? यस सर. अच्छा और बाकी लड़कियां चड़कियां सारी ये कमरे सब सर फिजिकली कमरा इम्तहान में नकल की सहूलत होती है ना? आराम से बंदे जातियां मार लेते हैं और क्या करते हैं, गरीब आदमी यही कुछ कर सकता है कि नहीं? हाँ जी बाजी उरीदा तुम बताओ. यस सर. हाँ तुमने कहा क्या ऑप्ट किया है, कमरा इम्तहान ऑप्ट किया है? यस सर फिजिकली. माशाल्लाह माशाल्लाह समझ आ गई बातों की जो मैंने समझाई है आपको? जी सर समझ आ रही है. माशाल्लाह माशाल्लाह. नार्वे तो नहीं याद आ रहा? हाँ सर. मुझे आपसे पूछना था कि सर हमारे तमाम राइटर्स दे आर इंक्लूडेड इन द फाइनल एग्जामिनेशन और सारी कहानी और सम सिलेक्टेड. सारी कहानी सुना दी, पता ही नहीं लगा कि रांझा जो था औरत था कि मर्द था. नहीं सर मुझे समझ तो आ रही है. बाजी सारे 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 आथर सारे आथर सारे आथरों पे कितना जोर लगा के मैंने आपको पढ़ाया है, तो घबराने की जरूरत नहीं इनसे. कोई कंफर्म कर लिया, अच्छी बात कर ली. और ये मिर्जा मुजम्मल हुसैन बुखारी साहब, मिर्जा साहब, मिर्जा जी और मिर्जा मिर्जा ये मिर्जा को ये म्यूट की आवाज म्यूट मिर्जा को म्यूट. हाँ जी मिर्जा साहब आप वो ऑनलाइन इम्तहान दे रहे हैं? ऑनलाइन इम्तहान दे रहे हैं आप? क्यों भाई मिर्जा जी? यस सर. अच्छा अच्छा बड़े गाने गा गा के बोल रहे हो. गुले जैनब तुम बताओ. गुले जैनब. यस सर. हाँ जी तुम कौन से इम्तहान दे रही हो?
सर फिजिकल सब सारी क्लास फिजिकल के लिए ही है बस इसीलिए। कौन से बड़े आदम में रहती हो तुम, कहाँ रहती हो? सर गुलाम अहमदाबाद। हाँ हाँ वो तो बड़े आदम है, गुलामाबाद कहा करो उसे। जी सर हस्ती है, हस्ती है। अच्छा हाफिज साहब, हाफिज सलमान साहब हाफिज देख रहे हैं। हाँ जी तुम ठीक हो? और तुम्हारा दूसरा ऑफिस का सुनता है, दूसरे ऑफिस का क्या हाल है? अच्छा सर वो भी ठीक है। नजर नहीं आता, क्या नाम है उसका? मोहसिन सर, मोहसिन। मोहसिन आता नहीं, क्लास में नहीं आता, क्या वजह है? हाँ ये आज तो ये भी आए हुए हैं, दूल्हा भी आता है सर, आज नहीं है, आता है सर रेगुलर ही है। उस्मान साहब आप कहाँ गायब रहते हैं? उस्मान जी सर, सर वो नेट कट गया था, कट गया था सर। तुम्हारा नेट कट गया तो सारे पाकिस्तान का कट गया, बातें बनाते हो? नहीं सर वो तुम तो किताबें ले के डाउनलोड करते हो, पता नहीं क्या क्या करते हो, हीरो बने हुए, शक्ल से हीरो लग रहे हैं। नहीं सर ये चाय पी रहे हो कि कोई और चीज पी रहे हो? सर कटिंग करवा रहा था। कटिंग करवा रहे माशाल्लाह, कटिंग देखो कितना अच्छा बच्चा है, कटिंग भी करा रहा, पढ़ भी रहा है, पढ़ने का इतना शौक है। और यहाँ चौथे दिन आता है पांचवे दिन, सिर्फ एक आयशा लियाकत जो है अपने बहुत अपने फराइज को समझती है, यहाँ सुबह फजर का वक्त आ जाती है, अंदाजा करो नमाज पढ़ के वजू करके यहाँ बैठती है। क्यों भाई आयशा ठीक है बात? आयशा लियाकत यस सर, यस देखा, यस सर। हाँ उसको जो मर्जी कहलवा दो, कह देगी यस सर। आयशा तुम बेवकूफ हो, देखो अभी कहेगी यस सर। सर नहीं।